रुको रुको गाइस, आज मैं तुम्हें एक ऐसी स्टोरी बताने वाली हूँ ना जिसको सुन के तुम सच में यार डर जाओगे। क्या तुमने कभी रात में अपनी किचन को चेक किया है? जब तुम किचन की लाइट बंद कर देते हो और रात के 2 बजे अगर तुम किचन में जाकर देखो तो कुछ ऐसा तुम्हें दिखाई दे तो तुम्हारी क्या होगी, फट जाएगी ना। तुम एक बार ये क्लिप देखो और मुझे कमेंट में बताओ कि तुम्हें डर लगा कि नहीं लगा। और जिसको डर नहीं लगता वो लाइक करके इस वीडियो को शेयर कर देना, कमेंट में जय श्री राम लिख देना। जिसने जय श्री राम लिख दिया ना घोस्ट उसका कुछ बिगाड़ ही नहीं सकता। अब ये तुम क्लिप देखो और अगली बार अपना किचन जरूर चेक कर लेना।